अरे यार, किसने साबुन वाली कैंडी लाकर यहाँ रखा है? चलो इसे जल्दी से खा लेती हूँ। अरे यार, इसे खाने में तो बहुत ही मजा आ रहा है। अरे यार, मैं तो इस कैंडी को थोड़ी खा ली, अगर कोई रखा होगा तो मुझे बहुत ही मार मारेगा। अरे चलो, उस दुकानदार को बेवकूफ बनाती हूँ। चलो फटाक से घर का साबुन इस डब्बे में डाल देती हूँ। अरे आंटी, ये आपने मेरे बच्चों को कैसी कैंडी दिए हो? मुझे तो ये कैंडी खराब लगती है, जल्दी से मुझे दूसरा वाला कैंडी दो। अरे हमारे यहाँ के कैंडी खराब नहीं होते, रुको मैं इसे चेक करके दिखाती हूँ। अरे बाप रे, ये तो काफी कड़वा कैंडी है। अच्छा ठीक है, ये तुम कैंडी से भरा डब्बा ही ले जाओ दोस्तों। इसने तो मुझे बुद्धू बना दिया। प्लीज दोस्तों, आप लोग लाइक कर देना।